أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما من الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وتفق يقصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكم عدو مبين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون پیچھے کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہہ کر آپ کو تسلی دی تھی کہ اے نبی آپ اپنا کام کرتے رہیے، مشرکین کے انکار اور ضد کی پرواہ نہ کیجیے، اس مشن پر ہم نے آپ کو مامور کیا ہے، اس لیے اسے پائے تکمیل تک پہنچانے کی ذمہ داری ہماری ہے، رکاوٹیں ڈالنے والے رکاوٹیں ڈالتے رہیں لیکن اس کام کو روکنا ان کے بس میں نہیں ہے، اور مشرکین کو یہ کہہ کر دھمکی دی گئی تھی کہ اگر تم کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہو تو مت سنو، پھر ہمارے عذاب کا انتظار کرو، ہمارا عذاب عالم خواب میں بھی آ سکتا ہے اور عالم بیداری میں بھی، اور جب وہ عذاب آ دھمکے گا تو تم بچاؤ نہیں کر سکو گے۔ اب آگے قریش کو مخاطب کر کے یہ فرمایا جا رہا ہے کہ اے قریش کے لوگوں، تم پر میرے بڑے احسانات ہیں،
और उन एहसानात का तकाजा ये था कि तुम मेरी फरमा बरदारी करते, मेरी शुक्रगुजारी करते, लेकिन बजाय मेरी फरमा बरदारी और शुक्रगुजारी के तुम नाफरमानी और नाशुक्री पे अड़े हुए हो। तो इसका मतलब तो ये हुआ ना कि नस्ल आदम से ताल्लुक़ होने के बावजूद तुम शैतान के हत्थे चढ़े हुए हो, और शैतान तुम्हें जहाँ घुमा फिरा रहा है तुम घूम फिर रहे हो। किस कदर अलमनाक ये सूरत हाल है कि अपने बाप का सबक याद नहीं है, बाप के और अपने दुश्मन का सबक पक्का याद है। ठीक है, जब तुम खुद ही अपनी शामत को दावत दे रहे हो तो शामत आमाल से तुम्हें कौन बचा सकता है, जाओ और भोगो। अब उसी हवाले से अल्लाह ताला ने जिक्र किया कि वलकद मक्कन्नाकुम फिल अर्द वजअलना लकुम फीहा माईश, हमने तुम्हें इस सरजमीन में यानी इस मुल्क में इख्तदार बख्शा है, तुमको गलबा अता किया है, तुम्हें कुव्वत दी है और तुम्हें साहिब इख्तदार बनाया है। देखिए तमकीनुन फिल अर्ज के माने होते हैं किसी इलाके में, किसी ज़मीन में किसी को हुकूमत दे देना। सूरह यूसुफ में भी इस माना में इस लफ्ज़ का इस्तेमाल हुआ है। खोलिए सूरह यूसुफ आयत नंबर 21। وكذلك مكننا ليوسف في الارض, حضرت یوسف علیہ السلام کو مختلف امتحانات سے گزارنے کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے مصر کی حکومت دی تو اس کی جانب اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ ہم نے یوسف کو بھی سرزمین مصر میں اقتدار بخشا تھا۔ اب چاہے سورہ یوسف کا لفظ الارض ہو اور چاہے یہاں کا لفظ الارض, ظاہر ہے کہ پوری زمین کے لیے تو ہے نہیں, حضرت یوسف کو پوری زمین کی حکومت تو نہیں ملی تھی اور قریش کو بھی پوری روئے زمین کی حکومت تو نہیں ملی تھی۔ تو جس طرح سورہ یوسف میں الارض ارض مصر کے لیے ہے, ایسے ہی یہاں بھی الارض سے مراد ارض مکہ یا ارض حجاز لے لیجئے, زیادہ سے زیادہ وسعت دیں گے تو, کہ اے مکہ والو ہم نے تم کو مکہ میں جو حکومت دی ہے اقتدار دیا ہے اور تم اس وقت اس پوزیشن میں ہو کہ جو چاہو سو کر سکتے ہو, تو یہ تم نے اپنے گٹے کے بل پہ نہیں حاصل کیا ہے, ہم نے دیا ہے, تو جو حکومت دے سکتا ہے وہ چھین بھی سکتا ہے نا, کہ نہیں۔ اس کے اندر یہ دھمکی ہے کہ یہ اقتدار جو تم کو سرزمین مکہ میں حاصل ہے یہ ہمارے دینے سے ملا ہے, اور اگر تم زیادہ ایٹ ہو گے تو ہم یہ حکومت تم سے چھین لیں گے, کرسی سے نیچے گرا دیں گے۔ پھر فرمایا کہ وَجْعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِش, اور ہم نے اس میں تم کو معائش یعنی معیشت کے سامان دیے۔ اشارہ ہے معاشی سہولتوں اور برکتوں کی طرف۔ یاد ہے آپ کو کہ بھول گئے, آپ کے دادا قریش کے بھی دادا ابراہیم اور اسماعیل جب آ کر بسے تھے تو وہاں کھانے پینے کا کوئی انتظام تھا؟ بے آب و گیا سرزمین تھی, نہ کھانے کا انتظام تھا نہ پینے کا انتظام تھا, اور تو اور ہے پانی کی وجہ سے اسماعیل تڑپ رہے تھے, تب اللہ تعالیٰ نے زمزم جاری کیا۔
आप लोगों ने तो देखा नहीं, हमने देखा मक्का में कोई चीज़ उगने वाली नहीं है। अब तो लोगों ने उस पहाड़ी इलाके में मिट्टियाँ डाल डाल कर या रेतों में मिट्टी मिलाकर इस तरह कर लिया है कि कम से कम पेड़ पौधे वगैरह अब उग जाते हैं, वरना वहाँ आपको मक्का में तलाश करने पे कोई पेड़ नहीं मिलता। और जाहिर है कि खाने पीने की दूसरी तमाम अशिया का दस्तयाब होना उस सरजमीन में तो मुमकिन ही नहीं था। तो कहाँ तो एक तरफ सूरत हाल ये थी कि जब तुम्हारे दादा यहाँ आके आबाद हुए तो ना खाने का इंतज़ाम था ना पीने का, लेकिन वजअलना लकुम फीहा माईश, हमने तुम्हारे लिए उसमें मईशत के चौपट दरवाज़े खोल दिए। अब कौन सी चीज़ है जो मक्का में नहीं मिलती? अभी रात में एक व्हाट्सएप ग्रुप के एक नशरिए ने बाकायदा मक्का की सरजमीन और उसकी तरक्की और सहूलतों, आसाइशों और बरकतों पर पूरा एक प्रोग्राम नशर किया है। आज सूरत हाल ये है कि दुनिया की कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो जायज़ और काबिल इस्तेमाल हो मक्का में न मिले। अब क्या चाहिए? अगर अल्लाह ताला ने ये कहा कि जालना लकुम फीहा माईश तो सही नहीं कहा? जहाँ न एक लुकमा खाने का इंतज़ाम हो सकता था न एक चुल्लू पानी का, वहाँ खाने और पीने की चीज़ों की ऐसी फरावानी कि साल हर साल 50 लाख की मेज़बानी तो एक ख़ास मौसम में वह शहर करता है और 20 लाख की मेज़बानी हमेशा करता रहता है, हमेशा करता रहता है। तब ना खाने पीने की कोई किल्लत नहीं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि यह हमने दिया है, अगर तुम बदमाशी करोगे तो हम फिर कुल छीन सकते हैं। कलीलम मा तशकुरून, क्या तर्जमा होगा? तुम बिल्कुल शुक्र अदा नहीं करते। कलीलम मा पे गुफ्तगू हुई थी ना परसों, इसलिए उसे दोहराने की ज़रूरत नहीं। तो होना क्या चाहिए था? इंतहाई शुक्रगुजार होते, दुनिया के सारे इंसानों से ज़्यादा शुक्रगुजार होते, क्योंकि जो नेमतें तुम्हें मयसर हैं और दस्तियाब हैं वो सारी नेमतें दुनिया में किसी को मैसर नहीं, किसी को दस्तियाब नहीं। हर चीज़ वाफिर मकदार में तुम्हें मिल रही है, तो इसलिए तुम्हें ज़्यादा शुक्रगुजार होना चाहिए। असल में देखिए, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने खाने काबा की तामीर की और उसे मरकज़ तौहीद बनाया तो उसी वक्त से दुनिया भर के सारे लोग वहाँ आने लगे। तो जो आते थे वो अपने यहाँ की चीज़ें लेके आते थे और जो जाते थे वो यहाँ की मंडियों में मौजूद चीज़ों को लेके जाते थे। यूँ आदान प्रदान पूरी दुनिया से शुरू हो गया और आज तक जारी है। लेकिन कहाँ तो यह होना चाहिए था कि तुम इंतहाई शुक्रगुजार होते, और सूरत हाल यह है कि तुम बिल्कुल ही शुक्र अदा नहीं करते हो। कितने नाशुक्र हो, कितने बदमाश हो। देखिए, शुक्र अगर कोई बजा ना लाए तो एहसान करने वाला एहसान से हाथ रोक लेता है। अभी आप किसी के लिए मुस्तकिल कुछ ना कुछ करते रहें, मुस्तकिल कुछ ना कुछ करते रहें, लेकिन वो आपका शुक्रगुजार होने के बजाय ना शुक्रा बन जाए, आपका हाथ रुक जाएगा। क्या फ़ायदा इसे देने से? देने के बावजूद बदनामी रहती है, हासिल क्या है? इससे बेहतर है ना दिया जाए। तो एक तो अल्लाह ताला का बहुत बड़ा करम यह है कि तुम्हें इख्तदार बख्शा उस इलाके में जो दुनिया का मरकज़ है, नंबर एक। नंबर दो,
जिस सरजमीन में खाने पीने का कोई इंतज़ाम नहीं था, वहाँ ऐसा इंतज़ाम किया कि वहाँ से खाने की चीज़ें भी और वहाँ से पानी भी दुनिया भर के लोग लेके जा रहे हैं। अल्लाह का कितना बड़ा एहसान है, और इसके बावजूद तुम नाशुक्र हो, नाशुक्री की इंतहा करते हो। खाने काबा में जो अल्लाह के लिए बनाया गया था, 360 बुत रख दिए गए वहाँ, इससे ज़्यादा अल्लाह की नाशुक्री क्या हो सकती है। आगे फरमाया कि वलकद खलकनाकुम थुम्म सव्वरनाकुम, हमने तुमको पैदा किया, ला भी है कद भी है, तुमको पैदा किसने किया? हमने, इसमें कोई संदेह नहीं, कोई शुबा नहीं, हमारे अलावा कोई पैदा करने वाला नहीं। और ये भी तस्लीम करते थे कि जी पैदा करने वाला अल्लाह ताला ही है। फरमाया कि ثم صورناكم, फिर हमने तुम्हारी सूरत गरी की। जब खल्क अकेले आए तो वो खाका बनाने और पैदा करने, वजूद बख्शने, कुल के माना में हो सकता है, लेकिन जब उसी खल्क के किसी और पहलू को कोई और लफ्ज़ बयान करने के लिए उसके साथ आ जाए तो खल्क अपने असली और ओरिजिनल माना में चला जाता है। पीछे आपको बताया जा चुका है कि खल्कुन के असल माने क्या होते हैं, खल्क के असल माने हैं जी। अच्छा, आप लोगों को नहीं बताया गया क्या? अरे अच्छा पढ़ो, हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर, क्या माने, ये पढ़ा है कि नहीं? अल्लाहु फातिरुस समावाति वल अर्द, पढ़ा है कि नहीं? तो खल्कुन फतरुन तस्वीरुन तस्वियतुन, ये सब किस माने में है? बरउन, कुल की माने पैदा करना, बस खत्म। क्या माना, अलग अलग बताइए। इतनी मरतबा पढ़ चुके हैं कि कुल जबान पे होना चाहिए, दिमाग में तो होना ही चाहिए। अच्छा सुन लीजिए, मगर अब भूलिएगा नहीं। हाँ, तस्वीरों के माने, नक्शो नगार उसका ठीक ठाक करना, यानी मकान बनाओ तो नक्शो नगार भी करना ज़रूरी है। पता चलता रहा कुरान से ही, जब अल्लाह ताला नक्शो नगार कर रहा है तो आप लोग क्यों ना करें। और फातिर माने, जी तो खालिक के माने हुए खाका बनाने वाला। अब बीच में बारी का लफ्ज़ भी आना चाहिए था, मगर अल्लाह ताला ने नहीं बयान किया। क्यों? इसलिए कि खाका बनाने के बाद जब डेंटिंग पेंटिंग की बात आ गई तो वजूद में आने वाली बात तो आपसे आप उसके अंदर दाखिल हो गए, बयान करने की क्या ज़रूरत। फला आदमी ने नहाया और बाकायदा तेल भी लगाया, काजल भी लगाया, शेरवानी पहन ली और एकदम दूल्हा बन गया, तो क्या ये समझ में नहीं आया कि कपड़ा भी पहना होगा, और इसलिए उसे बयान करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो फरमाया कि हमने ही तुम्हारा नक्शा बनाया, फिर हमने उस नक्शे के मुताबिक तुमको ढाला। न खाका बनाने में हमारे साथ कोई शरीक है और न उस खाके में रंग भरने में हमारे का साथ कोई शरीक है, कुल हमने किया है। एहसान किसका मानना चाहिए? हमारा मानना चाहिए। एहसान नंबर एक, एमली साहब तुमको इख्तदार बख्शा,
एहसान नंबर दो, तुम्हें मईशत की सारी चीज़ें फराहम की। एहसान नंबर तीन, इतने शानदार वजूद का खाका हमने बनाया। और नंबर चार, उस खाके में रंग हमने भरा। इंसान से ज़्यादा खूबसूरत कोई है? ये तो अपनी तारीफ हो गई आपकी, लोग तो अपनी तारीफ नहीं करते। मोर से ज़्यादा खूबसूरत हैं आप, हैं? इतने सारे चिड़ियाँ और परिंदे और मछलियाँ एक से एक खूबसूरत जो हैं, उनसे ज़्यादा खूबसूरत हैं आप? ज़बरदस्ती है अपनी तारीफ करनी, इसलिए आप कर रहे हैं। असल में इंसानों का सांचा और ढांचा अल्लाह ताला ने इतना मुतवाजन, इतना आला, इतना बाला, इस कदर अहसन तकवीम में बनाया है कि हमको अंदाज़ा हो चाहे ना हो, लेकिन बाकी और तमाम मखलूकात को इस बात का अंदाज़ा है कि अपने शक्ल और अपनी शबाहत और अपनी हैत और अपनी हैसियत के एतबार से इंसान नंबर वन है। और आपके दूसरी तमाम मखलूकात से ज़्यादा मुतवादिन और ख़ूबसूरत होने की सबसे बड़ी दलील ये है कि शेर तक लकड़हारे की लड़की पर फरेबता हो गया। आपने उसमें पढ़ा होगा। और शेर को छोड़िए, कुत्ता आपके पीछे तो मिलाता हुआ चलता है, जहाँ जाते हैं जाता है, और जान जोखों में डालकर आपका साथ देता है। बिल्ली आपके साथ रहती है, पलती है, घर में एक चूहा नहीं रहे, चाहे ना खाए मगर मार देगी। घोड़ा अपने पुश्त पर आपको सवार करा लेता है और घंटों दौड़ता रहता है, वहाँ भी दौड़ता है जहाँ उसके पाँव से और खुर से चिंगारियाँ फूटती हैं, वहाँ भी दौड़ता है। मैदान जंग में देख रहा है कि तीर आ रहे हैं, तलवारें चल रही हैं, मगर तीर और तलवार खा के आपके साथ लगाव चिपका रहता है। हाथी इतने बड़े वजूद के साथ आपको अपनी पुश्त पर सवार कर लेता है, एक दो नहीं कई कई लोगों को। और फीलबान गजबाक से मार मार के उसको ठीक रखता है, इसके बावजूद भी वो इस कदर प्यार करता है कि आप हाथी से कह दें सूंड उठा तो उठा देगी। किस लिए आपको उस पर से चढ़ना है? पैर उठा देगी, उससे आपको ऊपर चढ़ के जाने में आसानी होगी। ये सब आपसे प्यार करते हैं, आपसे मोहब्बत करते हैं, इसीलिए आपका नाम इंसान पड़ा। इंसान वो है जिससे सब मानूस हो, सब मानूस हो। अब क्या चाहिए बोलिए। फिर इस हजरत इंसान को, अब इंसान मत कहिए, इस हजरत इंसान को जब अल्लाह ताला ने वजूद बख्श दिया तो ये फजीलतें तो मिली ही, इनके अलावा एक और बहुत बड़ी फजीलत इसे दी कि तमाम खलाइक में, तमाम मखलूकात में जो सबसे बरतर मखलूक है फरिश्ते, उनको भी आपके सामने झुका दिया, मस्जूद मलाइक बना दिया कि नहीं? फरमाया फम्मा कुलना लिल मलाइकत इसजुदु लि आदम, हमने तुम्हें पैदा किया, तुम्हारी पैदाइश का आगाज हमने किया है तुम्हारे दादा आदम से, और जब तुम्हारे दादा आदम को पैदा किया तो हमने फरिश्तों से कहा आदम को सजदा करो। किससे कहा बोलिए? फरिश्तों से कहा, अरे गैर न तू खैरे से नहीं, फरिश्तों से, फरिश्ते सबसे बुलंद तर मखलूक, उनसे कहा कि आदम को सजदा करो। सजदा करने के माने, सजदा करने के क्या माने होते हैं?
अरे सजदा नहीं करते क्या? करते हैं तो माना बताइए। सजदा के असली माने होते हैं फरोतनी, एज और इनकसार का इजहार करना, यह सजदा का माना। अब एज का इजहार कई तरह से किया जाता है, कहीं ऐसे किया जाता है हाथ जोड़कर, कहीं ऐसे किया जाता है, कहीं ज़रा झुक के किया जाता है, कहीं सजदे में जाके किया जाता है। मुख्तलिफ शक्लें हैं, यानी ज़मीन पर पेशानी टेक कर किया जाता है, मुख्तलिफ सूरतें हैं। ये सब किसी की ताज़ीम के लिए और उसके मुकाबले में अपने आप को छोटा दिखाने के लिए होता है। अब देखिए, किसी के बड़े होने का एहसास दिल में रखना और उसकी अजमत के आगे सर निहोड़ देना, ये भी सजदा है। ये इब्तदाई मरहला है और उसका इंतहाई मरहला है कि उसके आगे ज़मीन पर पेशानी टेक देना। समझा आपने? अल्लाह ताला ने उसी इंतहाई मरहले को सजदा का नाम देकर आपको ये पैगाम दे दिया कि लोगों, हमें तुमसे, सुनिए, ई कदर आ कदर, आ कदर नहीं बल्कि कुल्लियतन मेरी बारगाह में झुक जाने और अपने आप को गिरा देने और पेश कर देने का हमने तुमको हुक्म दिया है। यह है तुम्हारा कर्तव्य, यह तुम्हारी जिम्मेदारी और यह है तुम्हारी हैसियत, यह है तुम्हारा मकाम। तो फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो। अब ज़रूरी नहीं है कि उनसे कहा हो कि ज़मीन पे पेशानी टेक दो, क्योंकि ये तो इंतहाई दर्जा है सजदे का ना। हो सकता है ये कहा हो कि जब आदम को देखो तो सलूट करो, फौजी प्रधानमंत्री जी को, राष्ट्रपति जी को, या बाहर से आने वाले मेहमान को सलूट करते हैं ना। हो सकता है यही कहा हो, हो सकता है उनकी ताज़ीम में ज़रा सर झुका देने के लिए कहा हो। ये सब सजदा है। क्या वाकई शक्ल थी? ना अल्लाह ताला ने बताया, ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, और ना ये फरिश्ते जो कंधों में बैठे यही निकल के आते बता देते, बता देते तो आसान होता। अब नहीं बता रहे तो हमको क्या मालूम, लेकिन इतना मालूम है कि ऐसे झुकने से लेकर के सजदा करने तक की लाजमन कोई ना कोई कैफियत रही होगी जिसका हुक्म अल्लाह ताला ने फरिश्तों को दिया था। तो हुआ क्या मौली साहब? फसजदू, तो तमाम फरिश्तों ने सजदा किया इल्ला इबलीस, सिवाय इबलीस के। इबलीस के माने ले, इंसान का माना नहीं मालूम, शैतान का माना नहीं मालूम, इबलीस का माना नहीं मालूम। माना किसका मालूम है? जिनसे हरदम साहब का पढ़ता है उन्हीं का माना नहीं मालूम? देखिए, अब लसा के माने होते हैं बेखैर होना जिसमें कोई भलाई ना हो, गमगीन होना, शिकस्ता होना, ये अब लसा के माने हैं। ये एक जिन्नी का लकब है जिसके बारे में रिवायात में आता है कि उसका असली नाम अजाजील, अजाजील था। तकब्बुर अजाजील रा खार कर्द, बजिंदा ने लानत गिरफ्तार कर्द। अजाजील को तकब्बुर ने इबलीस बनाया है। हजरत आदम को पैदा करने के बाद जब फरिश्तों से कहा कि इनको सजदा करो, तो इस नालायक को बड़ा गम लाहिक हुआ, बड़ी तकलीफ हुई। अरे, मेरे होते हुए इसको मस्जूद बना दिया। इलेक्शन का ज़माना है बिहार में, मालूम है
वोट जिसको टिकट जिसको नहीं मिलता तो वो उसके खिलाफ पार्टी के खिलाफ महाज छेड़ देता है। क्यों? उसको गम होता है, परेशानी लायक होती है कि फला को दिया मुझे नहीं दिया, क्यों? मैं उससे कम हूँ, मैं तो उससे आला और बाला हूँ। जब ये एहसास किसी के अंदर पैदा हो जाता है कि मैं बड़ा हम चुने दिगरे नहीं, तो फिर वहाँ कैफियत ही पैदा होती है। इस अजाजील को भी जिस जो जिन्नातों में से था, काना मिनल जिन पीछे पड़ चुके हैं, अब जिन्नातों में से था, फरिश्तों को जब सजदा करने का हुक्म अल्लाह ताला ने दिया तो इसने सजदा करने से इनकार कर दिया। अल्लाह ताला ने उसका नाम रख दिया इबलीस, और ये नाम ऐसा चल पड़ा कि असली नाम लोगों को याद ही नहीं रह गया। ऐसा होता है कि नहीं? ना मालूम के पितरे कितने पप्पू और डब्बू हैं जिनका नाम हम लोगों को नहीं मालूम, चल पड़ते हैं तो चल पड़ते हैं। हजरत जी तबलीग जमात के अमीर का नाम को क्या लकब था? हजरत जी। खुद तबलीग जमात से वाबस्ता अफराद 50% से ज़्यादा ऐसे थे जो उनके नाम से वाकिफ नहीं थे। चल पड़ा एक नाम, तो ज़रूरी कि असली नाम रह जाए। बाकी अबू जहल, अबू जहल का नाम अबू जहल थोड़े था, वो तो जहालत का बाप था, इसलिए अबू जहल उसका लकब पड़ा, ऐसा पड़ा कि वही मशहूर हो गया। असल नाम बहुत कम लोगों को मालूम रह गया। अबुल कलाम आज़ाद, अबुल कलाम का नाम अबुल कलाम थोड़े है, नाम दूसरा है, मगर ऐसा चल पड़ा ये लकब कि बस अब वही मशहूर हो गया। ऐसे ही इबलीस है, तो इबलीस के माने बोली साहब, इबलीस के माने बेखैर, जिसके अंदर कोई भलाई ना हो, गमगीन और दिल गिरफ्तार, दिल शिकस्ता, ये इबलीस का माना हुआ। ये आदम की अजमत और बरतरी के टेंशन में नालायक गम में डूब गया। हमको फायदा हो या ना हो, फला को फायदा कैसे पहुंच गया? ऐसा शख्स हासिद होता है और हमेशा गम में डूबा रहता है, कभी उसको सुकून नहीं मिलता। लम यकुम मिन साजिदीन, वो सजदा करने वालों में से नहीं हुआ। एक सवाल पैदा होता है, अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुलना लिल मलाइकति इस्जुदू लि आदम, हमने फरिश्तों से कहा आदम को सजदा करो, और अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं काना मिनल जिन, कि जिसने सजदा नहीं किया वो जिन्नातों में से था। तो अगर हुक्म फरिश्तों को हुआ था और एक जिन्नात ने सजदा नहीं किया, गलती क्या की? बोले कोई गलती है उसकी? कहाँ है वजह? चलिए, अरबी हफ्तम और अरबी हश्तम के सिफात में बहुत फ़र्क है क्या? अगर मैं अरबी हश्तम से कह दूं कि कल अरबी हश्तम के लड़कों को 10 बजे आना है, या कह दूं 6:30 ही बजे आना है, और अरबी हश्तम के सारे लड़के 6:30 बजे आ जाएं, हफ्तम का कोई लड़का ना आए, तो उससे बाज़पुर्स किया जा सकता है कि तुम क्यों नहीं 6:30 बजे आए? अच्छा चलो, इस्लाह और बैतुल उलूम दोनों मदरसे हैं ना, इस्लाह के लड़कों को या इस्लाह के तमाम तलबा और असातिज़ा पर पाबंदी निज़ाम ने लगा दी कि आपको लाजमन शेरवानी पहन के आना है, और बैतुल उलूम के कोई मौली साहब या तालिबे इल्म शेरवानी पहन के ना आए, तो अब वो मुजरिम है? तब कैसी बात कर रहे हो? हुक्म हुआ फरिश्तों को, सजदा नहीं किया एक जिन्नात ने, गलती क्या हुई? ये तो कोई बात नहीं हुई कि सिफात में वो भी फरिश्तों जैसा था, रहने से क्या होता है? कल एक लड़का आके यहाँ बैठ गया था, वो आपकी क्लास का नहीं था, याद है? यहीं बैठा हुआ था कल, कल यहीं बैठा हुआ था एक लड़का,
और वो आखिर तक था। अगर मैं ये कह देता कि भाई हश्तुम के जितने लड़के हैं सब बारी बारी एक एक आयत पढ़ें और वो ना पढ़ता, उसको मैं सज़ा दे सकता था? क्यों, आप तो सज़ा दिलवा रहे हैं। ये तो अल्लाह ताला ने गड़बड़ किया, अच्छा नहीं किया। हुक्म दिया फरिश्तों को, फसजदल मलाइकातु कुल्लुहुम अजमाउन, बिला इस्तिस्ना सारे फरिश्तों ने सजदा किया। सजदा नहीं किया तो गैर फरिश्ते ने, जुर्म क्या है उसका, गलती क्या है? कोई गलती नहीं है, जबरदस्ती अल्लाह ताला ने उस बेचारे को भगा दिया। हमारे मुफस्सिरीन की एक बहुत बड़ी तादाद का ख्याल ये है कि जैसा कि भी अब्दुल्ला ने कहा कि फरिश्तों में के बीच में रहते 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 वो अभी फरिश्ता तो नहीं मगर फरिश्ता नुमा हो गया था, इसलिए उस हुक्म में वो भी शामिल था। क्या फजूल बात है, नुमा और असली दोनों में फर्क नहीं होता है? बोलिए ये क्या बात हुई। तो बहुत बड़ी तादाद में मुफस्सिरीन ने यह कह दिया कि असल में फरिश्ते, फरिश्तों के सजदे के इस हुक्म में जिन्नात भी शामिल थे। सबूत कहाँ लिखा है? ये कहना कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को जो हुक्म दिया था आदम को सजदा करने का, उसमें जिन्नात भी शामिल थे, कहाँ लिखा है? ज़बरदस्ती कहीं लिखा तो बताइए, कहीं लिखा तो बताइए ना। आप तो आगे पढ़ते पढ़ते यहाँ तक सूरह अनाम तक, क्यों शामिल कर देंगे उसमें जब वो शामिल नहीं था? मेरा ख्याल यह है कि ये बात नहीं है। मैं इन दोनों रायों से इख्तलाफ करता हूँ। कोई लड़का है यहाँ, जरा से देखो, हो तो बुला लाओ किसी क्लास का, कोई हो तो बुला लाओ, जल्दी से बुला के लाओ, देर मत करो, एक सेकंड के अंदर लेके आओ। कोई नहीं है, जल्दी बुलाओ, जल्दी करो, जल्दी से आ जाओ, एकदम बीच में ही बैठ जाओ, यहीं बैठो बीच में। किस क्लास में हो आप? पंजी में बैठे। अरबी हफ्तुम के तमाम तलबा खड़े हो जाएं, अरबी हफ्तुम के सारे लड़के खड़े हो जाएं। ये मुजरिम है, बैठ जाइए। अब इनको हम डांटना शुरू कर दें, मारना शुरू कर दें, भगाना शुरू कर दें, ये ज्यादती नहीं होगी? अब आप ये कह देंगे कि वो भी उसी में शामिल थे, कैसे मालूम कि शामिल थे? साफ साफ लफ्जों में कुलना लिल मलाइकाति, अल मलाइका से हमने कहा उसजुदुल आदम, और कह रहे हैं इबलीस भी उसी में शामिल था, कैसे शामिल हो जाएगा? मेरी जाती राय ये है कि ऐसे ही, क्या नाम है आपका, मुजम्मिल आ करके अरबी हफ्तों में बैठे हुए थे। जब मैंने कहा कि अरबी हफ्तों के लड़के खड़े हो जाओ तो ये वहाँ मौजूद थे। अरबी हफ्तों के सब खड़े हुए, ये नहीं खड़े हुए। मैंने पूछा मुजम्मिल मियाँ तुम क्यों नहीं खड़े हुए, तो इन्होंने कह दिया मैं नहीं खड़ा हूँ। ये जुर्म है। एक उस्ताद कह रहा है खड़े हो जाओ, कह रहे मैं नहीं खड़ा हूँ,
ये जुर्म है। तो नहीं खड़े हुए ना, लेकिन अगर आदमी कह दे, कह भी नहीं सकते, इम्तिहान नहीं इनका ले सकते, नहीं है मगर आपके साथ जब बैठे हुए थे तो सवाल तो हो सकता है ना, ये सवाल भी नहीं हो सकता, इम्तिहान ही के लिए सही, टेस्ट लेने के लिए सही, इनकी जहनीत का पता लगाने के लिए ही सही, कोई वजह हो सकती है, पूछा तो जा सकता है ना। जवाब उसका जो बनता है वो ये कि मौलाना आपने तो कहा था कि अरबी हफ्तम के सारे लड़के खड़े हो जाएं, मैं अरबी हफ्तम में नहीं अरबी पंजू में इसलिए नहीं खड़ा हुआ। क्या कह देते हैं? अच्छा जाओ। हम नहीं कहेंगे कि अच्छा जाओ, और अल्लाह में कहेंगे नहीं नहीं छोड़ेंगे। जब हम कह सकते हैं अच्छा जाओ तो अल्लाह ताला तो और भी ज़्यादा माफ़ करने वाला, रहम करने वाला और छोड़ देने वाला, नज़रअंदाज कर देने वाला, तो माँ से ज़्यादा नज़रअंदाज करने वाला है। अल्लाह ताला नज़रअंदाज नहीं करेगा, बस पकड़ के नोटा पकड़ के फेंक देगा नीचे। असल मसला सिर्फ ये था, सबने सजदा किया, ये नालायक वहाँ मौजूद था, आपको नहीं कह रहा हूँ, सजदा उसने नहीं किया, अल्लाह ताला ने पूछा तुमने सजदा नहीं क्यों नहीं किया, तो जवाब क्या दिया सुनिए। काला मा मनाका अल्लाह तस्जुद, अल्लाह ताला ने कहा तुमको किस चीज़ ने, मा मनाका किस चीज़ ने रोका अल्लाह तस्जुद की तुम सजदा ना करो। हालांकि कहना चाहिए था कि तुमको किस चीज़ ने रोका कि तुम सजदा करो, यानी सजदा करने से किसने रोका, सजदा ना करने से रोकने की बात तो है नहीं। यहाँ भी गड़बड़ी हो गई, ये ला फाजिल आ गया है, ला नहीं होना चाहिए था, ये होना चाहिए, बोलो। सूरह स्वाद खोलो, सूरह स्वाद निकालो, आप जाना चाहें तो जा सकते हैं। सूरह स्वाद आयत नंबर 75, आयत मिल गई। काला मा मनाका अन तस्जुद लिमा खलक्तु बियदैया, क्या है ये है या इबलीस, मा मनाका अन तस्जुद लिमा खलक्तु बियदैया, ए इबलीस किस चीज़ ने तुमको रोका इस बात से कि तुम सजदा करो उसको जिसको मैंने स्पेशली अपने हाथों रचा है, उसको सजदा क्यों नहीं किया। तो अंतसजुदा आया है ना, यहाँ ला ज़्यादा हो गया, ये भी गड़बड़ी है, ला काटो, या तो काटो या समझाओ, दो में से काम करो। क्या करना है जल्दी बोलो। हमारे मुफस्सरीन ने जहमत से बचने के लिए कह दिया है ला ज़्यादा है, ला भी कहीं दुनिया में ज़्यादा आता है, ला और नाम ये जवायद में से हैं, जब जवायद में से नहीं है, अरबों के यहाँ इनका इस्तेमाल बतौर जायद हर्फ के नहीं आता, तो आप ज़बरदस्ती क्यों जायद कह रहे हैं, इसलिए कि बात बन नहीं रही है। मौलाना इस्लाही साहब ने उसकी एक दूसरी ताबील की है कि ये शिद्दत तनकीर के लिए है, शिद्दत नकीर के लिए है, यानी कह रहे हैं कि अल्लाह ताला का सख्त गुस्सा जाहिर हो रहा है इस ला के आ जाने से। अब कोई दलील तो दी नहीं, दलील दी होती तो गौर किया जाता, लेकिन ये मेरी समझ में नहीं आया कि ये फ़लसफ़ा मौलाना इस्लाही साहब भी कहाँ से ले आए, किला शिद्दत नकीर के लिए। मुझे लगता है कि इबारत यूं है, काला मा मनाका अन तस्जुद लिमा ला तस्जुद, अन के बाद तस्जुदा और लेमा महजूफ है,
और उसका करीना सूरह स्वाद की वही आयत है जो मैंने अभी आपको दिखाई है। अल्लाह ताला ने कहा कि अजी तुमको किस चीज ने सजदा करने से रोका, तुम सजदा करते क्यों नहीं, या तुमने सजदा किया क्यों नहीं। मैंने जबकि मैंने कहा था इद अमरतुक, जबकि मैंने कहा था, यानी इद अमरतुक में अल्लाह ताला का जो गुस्सा दिखाई पड़ा, जबकि मैंने ऑर्डर किया था, मैंने ऑर्डर किया था। तो इसको दो तरह से खोल दिया, सजदा क्यों नहीं किया, किसने रोका सजदा करने से, दोनों बातें कह दी। अब चूंकि लमाला तस्जुद को इद अमरतुक खुद खोल रहा है, इसलिए बयान करने की जरूरत नहीं थी। ला को इसलिए ला दिया ताकि ये दूसरा वाला जुमला भी समझ में आ जाए, और अन के बाद तस्जुदा को इसलिए महजूब कर दिया कि ला तस्जुदा खुद ही उसको वादे कर रहा है। तो जो चीज़ खुद जाहिर हो जाती है उसे बयान नहीं किया जाता। तो इबारत क्या बनी, मा मनाका अन तस्जुदा लिमा ला तस्जुद इद अमरतुक, तुमको किस चीज़ ने रोका सजदा करने से, सजदा किया क्यों नहीं जबकि मैंने ऑर्डर किया था, ये कहा है। ना जायद मानने की ज़रूरत और ना शिद्दत नकीर का माना लाने की ज़रूरत, वरना कायदा फिर पेश करना पड़ेगा। जवाब में उसने क्या कहा, ये नहीं कहा कि अल्लाह ताला तूने तो फरिश्तों से कहा था, मैंने समझा मुझसे नहीं कहा इसलिए नहीं सजदा किया। हालांकि कितना आसान जवाब था, और ये सही जवाब होता, गलत नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ने जिस इम्तिहान में उसे डाला था उसी में फंस गया। हमारे एक उस्ताद, हम लोग अरबी सोम में जब पढ़ रहे थे तो इम्तिहान उनके ज़िम्मा आया, वही पढ़ाते भी थे, इम्तिहान भी उन्होंने लिया। तो उन्होंने कहा कि अजी लगता है अल्लाह ताला कसमें खाते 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 थक गया है, बहुत कसम खाई, वल मुरसलात उर्फा वल आदियात ज़बा और फना और फना, लगता है अब थक गया। अगर अल्लाह उकसम बिहादल बलद, अब मैं इस बलद की कसम नहीं खाऊंगा। वो ऐसा नहीं कर सकते इम्तिहान लेने के लिए, बोलिए फंसा दिया। अब जिनकी तवज्जो उधर नहीं थी, जो खाली की झोला लेके आते और जाते थे, सबको पसीना छूट गया, पढ़ते रहे होते तो जवाब बहुत आसान था, लेकिन ना जानने वाला जाहिर है कि जवाब क्या देगा। ये तो बड़ा काइया पढ़ा लिखा था, कौन, इब्लीस। ऐसा नहीं कि वो जानता ही नहीं था कि इसका सही जवाब क्या, खूब जानता था, लेकिन जो टेढ़ है दिमाग में वो खुल के सामने आ गया। हरदम नहीं खुलता, मौके पर खुलता है, इम्तिहान से पता चलता है कि क्या है। ऐसे तो चुसने चूसने वाले और शीनकाब निकालने वाले बहुत मिलेंगे, इम्तिहान होता है तब पता चलता है। इम्तिहान हुआ और फेल हो गया। दलील उसने क्या दी सजदा ना करने की, दलील क्या दी, उसने कहा अना खैरुम मिन्हु, मैं उससे बरतर हूँ, उससे बेहतर हूँ। कैसे, खलक़तनी मिन नार व खलक़तहु मिन तीन, तूने मुझे आग से बनाया है और उसको मिट्टी से। मौली साहब, आग को नार क्यों कहते हैं, नार क्यों कहते हैं, नार, नार के अंदर बुलंदी, नाना नारा या नूर नौरन के माने रोशन होना, सही फरमा, रोशन होना। चूंकि आग रोशनी का सर चश्मा है इसलिए उसका नाम नार पड़ गया। अलबत्ता रोशन होने में दो पहलू होते हैं, एक वो रोशनी होती है जिसमें खुनकी होती है, दूसरी वो रोशनी होती है जिसमें हिद्दत और शिद्दत होती है। दोनों का नाम थोड़ा थोड़ा अलग अलग कर दिया, एक का नार कर दिया, एक का नूर कर दिया, मादकुल कक है। तो बेहिद्दत की रोशनी का नाम क्या हुआ, नूर,
और हिद्दत भरी रोशनी का नाम क्या हुआ? नार। इसने कहा कि मुझे आग से बनाया है, नार से, और इसको मिट्टी से पैदा किया है। तीन जानते किसे कहते हैं? गारा और मिट्टी को कहते हैं, सड़ी हुई चीज को। ये मिट्टी भी नहीं, नापदान वाली मिट्टी। मैं आग और ये नापदान की मिट्टी, मैं इसको सजदा करूं? अब देखिए, अल्लाह ताला ने फरमाया था, पूछा था कि तुमने इसको सजदा क्यों नहीं किया आदम को, ए मौली साहब, जबकि मैंने ऑर्डर किया था। पहले ही बता दिया कि मसला उसके बरतर या बदतर होने का नहीं है, मसला इसका है कि मैंने हुक्म किया था, मेरा हुक्म क्यों नहीं माना। तो जब दोनों बातें बैक वक्त अल्लाह ताला ने कह दी थी, तो इस बदमाश को चाहिए था कि कम से कम उस मौके पर तो शरारत ना करता, क्योंकि अल्लाह ताला उस वक्त गर्म लग रहा था। लेकिन जिनकी शामत आई हुई होती है या तबीयत में जिनके खन्नास भरा होता है ना, वैसे ही होते हैं। काला फहाबत मिनहा, उतर यहां से। वबूत के माने, वबूत के माने, ए मौली साहब, वबूत के माने ऊपर से नीचे जाना। ये नहीं कहा भाग यहां से, खाली इतना ही नहीं कहा, पहले कहा ए बेत निकल यहां से, नीचे उतर। यानी तुझे जो मौका दे दिया था फरिश्तों की सफ में कुर्सियों पे बैठने का, आइंदा ये चांस खत्म। तुम इस लायक नहीं हो कि इस मुकद्दस टीम के साथ रह सको, गेट आउट, बाबा ऐसे निकलो। फमा यकून लखा अंत तकबर फीहा, तुझे किसने ये हक दिया कि तुम ऐठो इसमें, किसमें, जहां हो। सुनो, हमारे सामने फरिश्तों की सफ में आसमाने बरी पर ये बुलंद और बरतर मकाम, और वहां ऐठ रहे हो, घमंड कर रहे हो, गुरूर कर रहे हो। ठीक है ए मौली साहब, ए तुम वहां जाके ऐंठते जहां तुम्हारे बराबर या तुमसे नीचे के लोग होते तो समझ में आता है, यहां तो चाहे फरिश्ते हो चाहे मैं, सब तुमसे बरतर, इन बरतरों के बीच में हाक मर जा, वो जगह है, इन बरतरों के बीच में तुमको किसने ये हक दिया कि तुम ऐंठो। याद है अमसाल में, अमसाल तो पढ़िए ना, अमसाल की बड़ी जरूरत पड़ेगी इसमें, कुरान मजीद में। वहां दो झाड़ियां आपस में लड़ रही थी, एक पेड़ था, उसने जब दोनों का झगड़ा देखा तो कहा चुप, मेरी मौजूदगी में बीमार आया व मस्मा मिन्नी, मेरे देखते और सुनते तुम दोनों का दिमाग खराब है, देख रहे हैं कि मैं यूं और तुम यूं, और तुम आपस में मेरे होते हुए हांक रही हो। अल्लाह ताला ने भी कहा कि मेरी मौजूदगी में, फरिश्तों की मौजूदगी में तुम ऐठ रहे हो, क्या हैसियत तुम्हारी है मेरे और फरिश्तों के मुकाबले में कि तुम ऐठने लगे। कम से कम यहां तो तुम्हें ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी, तब तो बोल देता अच्छा गलती हो गई, अल्लाह ताला गलती हो गई, नहीं बोला, ढीट और घाघ बन के बैठा रहा। तो अल्लाह ताला फखरज इन्नका मिनस सागरीन, निकल नीच कहीं के, मिनस सागरीन माने नीच कहीं के, निकल नीच कहीं के। नीचता का ये आलम कि तवज्जो दिलाने और डांटने के बावजूद भी दिमाग नहीं सही हुआ, भागें थे। अब आप देखें कि ये घाघ उस वक्त भी क्या कह रहा है, आला अंजरनी इला यौमी युबासून, ए मेरे रब मुझे मौका दे दे, मोहलत दे दे उस दिन तक के लिए जब ये लोग उठाए जाएंगे। मतलब हशर का मैदान बरपा होने तक मुझे मौका दे दे।
कि मैं इनके पीछे पड़ूं और इनको तेरी राह से भटकाने की कोशिश करूं। अल्लाह ताला ने उससे कहा कि इन्नका मिनल मुंजरीन, तुझे ये मौका फराहम किया गया, जिन लोगों को उनकी दरख्वास्त पर मौका फराहम किया जाता है तुम भी उन मौका फराहम किए जाने वालों में से हो गए। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने बहुत सारे लोगों को उनकी दरख्वास्त पर मौका फराहम किया है। ज़रूरी नहीं कि वो इसी गरज के लिए हो कि लोगों को भटकाएंगे, अपना काम पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए भी हो सकता है। अब थोड़ा सा जहन में रखें कि ये डांट कर भगा दिए जाने के बावजूद अंजिरनी इला योमी युबासून कह रहा है, और उसके जवाब में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नका मिनल मुंजरीन। ये घाग और ढीठ आदमी बारगाह खुदावंदी से भगाया गया, इसके लिए इन आयात में दो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, एक फहबित का लफ्ज़ है, दूसरे फखरुज का, और ये दोनों अल्फाज दो अलग अलग पहलुओं को बताते हैं। फहबित तो ये बता रहा है कि तुम जिस जगह अभी तक रहे हो और जो बुलंदी मकाम तुमको हासिल रही है अब तुमसे छीनी जा रही है, यहाँ से नीचे उतरो। और उखरुज ये बता रहा है कि नीचे ही ना उतरो बल्कि निकलो, भागो यहाँ से। तो जैसे आप ये कह दें किसी से नाराज़ हूँ तो कह दें कि तुम इस मंजिल से उतर के नीचे जाओ, और फिर नीचे जब चला जाए तो कह दें निकलो यहाँ से, तुम बिल्डिंग खाली करो, यहाँ अंदर रह ही नहीं सकते। तो ये फहबित और फखरुज इन दोनों पहलुओं को नुमाया कर देता है। ये इंतहाई गज़ब की ताबीर है, और जिस पर इस गज़ब का इजहार हो रहा है उसके ताल्लुक से ये इशारा भी मौजूद है कि ये बहरहाल इस लायक नहीं है कि इन सफ़ों में जगह पा सके। अब भी अगर ये होश में आ जाता और ये सोचता कि अब अल्लाह ताला ने अपनी बारगाह से मुझे भगा दिया, अपनी निगाहों से गिरा दिया, मुझे इस जगह से निकाल दिया, लगता यह है कि बग़ैर तौबा के और माफ़ी मांगे अब मैं अपनी जगह वापस नहीं आ सकता, तो अब भी अगर वो होश में आ जाता और ये कहता कि ए अल्लाह गलती हो गई तो शायद अल्लाह ताला माफ़ कर देता। लेकिन ये इतना घाग और ढीठ है कि ये फिर उसके बाद भी कह रहा है काला फबीमा अगवाई तनी लाकना लहम सिरातकल मुस्तकीम। उसने कहा कि चूँकि तूने मुझे गुमराह कर दिया है इसलिए अब मैं लाजमन इनके घात में इनके लिए तेरी सीधी राह पर बैठूंगा। इस नालायक ने चार्ज लगा दिया अल्लाह ताला पर भी, और अपनी गुमराही मंसूब कर दी अल्लाह ताला की तरफ। इसने कहा अगवाई तनी, तूने मुझे गुमराह कर दिया है, यानी ये गुमराह तो हुआ खुद, रास्ता छोड़ा इसने खुद, नाफरमानी इसने खुद की, गुरूर और तकबर में खुद मुबतला हुआ, जिसके नतीजे में इसकी गुमराही सामने आई। लेकिन अपनी इस गुमराही को भी वो अल्लाह ताला की तरफ मंसूब करके कहता है फबीमा अगवैतनी, इस वजह से या उसकी वजह से जो तूने मुझे गुमराह किया अब मैं लाजमन इनके लिए बैठूंगा, इनके घात में बैठूंगा।
अब आप सोचें कि जो शख्स अपनी ज़िंदगी का मसरफ ही गुमराह करना बना ले तो ज़ाहिर है कि वो जिनके पीछे पड़ेगा उनको भटका सकता है, बर्बाद कर सकता है। अब ये उनके सोचने की चीज़ है कि जिसकी शबो रोज़ की तगोदो का महवर व मरकज हमें राह रास्ते से हटाना है, कम से कम हम उससे तो होशियार और चौकन्ने रहें। ये जिम्मेदारी थी इंसानों की कि वो इससे बच करके रहते। और जो चैलेंज दे करके आया है कि मैं अपना सारा वक्त इनको बर्बाद करने में लगाऊंगा, तो कम से कम इस कदर चैलेंज देने वाले के ताल्लुक से किसी खुशगुमानी में मुब्तला नहीं होना चाहिए, वरना वही हशर होगा जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम का हुआ कि अल्लाह ताला ने इसे खुला हुआ दुश्मन करार दे दिया, इसके बावजूद भी उस पर एतमाद कर लिया और उस एतमाद का जो नतीजा निकला वो निगाहों के सामने है। दूसरी अहम बात यह है कि इसने जो चैलेंज दिया, एक तो अपने गुनाह के नतीजे में जो इसके मनसब में गिरावट आई तो उसका ज़िम्मेदार भी अल्लाह ताला को करार दे दिया। दूसरे इसकी डिटाई देखिए कि इसने कहा कि मैं तेरी सिरात मुस्तकीम पर बैठूंगा इनको गुमराह करने के लिए। सिरात मुस्तकीम से मुराद सिरात तौहीद है, गोया तेरी तौहीद की राह में बैठूंगा और तुझे एक रब मानने नहीं दूंगा, एक इला और एक अल्लाह मानने नहीं दूंगा, मैं शिर्क के इतने अड्डे कायम कर दूंगा और शिर्क के ऐसे रास्ते वजूद में ले आऊँगा कि लोग बज़ाहिर ये समझ रहे होंगे कि हम तो अल्लाह के बड़े फरमा बरदार हैं, लेकिन वो शिर्क से, उस तौहीद से शिर्क की तरफ मुड़ जाएंगे। आप देखें ना कि ख़ुद मुसलमानों की एक बहुत बड़ी जमात है जो शिर्क में मुब्तला है, हाजत रवा, मुश्किल कुशा, ये अल्लाह के अलावा को भी मानते हैं। ये उस शैतान का सुझाव है। अब जैसे तो बहुत सारे लोग आपके दरमियान हैं, ये मज़ारों पे जाने वाले, कब्रों पर मुर्गा और चादर चढ़ाने वाले, ये उनको मुश्किल कुशा समझते हैं, हाजत रवा समझते हैं जो कब्रों में मौजूद हैं। चुनांचे आप ये सुनेंगे कि बाबा मेरे पास औलाद नहीं है, मुझे औलाद अता फरमा दे, ये काम अल्लाह का है, बाबा का नहीं है। जी सब लोग सब उसी रास्ते पे चलने वाले हैं, चाहे वो उलमा हो चाहे आवाम हो, ये सब शैतान के हत्थे चढ़े हुए लोग हैं। शैतान ने जो सिरात मुस्तकीम से हटाने का पुख्ता आज़म किया था और उसने अल्लाह ताला से ये कहा था कि मैं तेरी सीधी राह से भटका दूंगा, लोगों को तौहीद पे कायम नहीं रहने दूंगा, ये अपना काम कर रहा है। और बदकिस्मती ये है कि लोग समझ रहे हैं कि ये बहुत अच्छा हो रहा है। ज़य्यना लहुम शैतान, शैतान जब किसी को गलत राह पे लाता है तो सीधे ये नहीं कहता कि ये रास्ता गलत है, इसके बावजूद आपको दावत देता हूँ, वो तो उस गलत को अच्छा और सही बनाकर, खुशनुमा बनाकर पेश करता है और दिलो दिमाग में उतर जाता है। तो जो लोग मफादात के पुजारी होते हैं वो ये सब नहीं देखते कि सही क्या है गलत क्या है, बस पेट की पूजा करते हैं, पेट की पूजा के लिए जिसके आगे भी झुकना पड़े झुक जाते हैं और जिसको दंडवत करना होता है कर लेते हैं। ये बीमारी है हमारे यहाँ की नहीं है। तो ये तो कुफार और मुशरिकिन में थे, शैतान ने ऐसा तसल्लुत जमा लिया है इंसानों पर। जाहिर है कि जिसकी शबो रोज़ की तगोदो इसीलिए हो कि वो इनको भटका दे तो उससे बचना आसान नहीं है, लेकिन अगर ये मालूम हो और इसका इस्तेहज़ार रहे कि ये हमारा दुश्मन है और वो हमको ये सुझाव दे रहा है, तो दुश्मन का सुझाव पाने पर ये नहीं हम कहते कि आप बिल्कुल ध्यान ना दें, लेकिन 100 बार गौर करना चाहिए कि ये दुश्मन है जो सुझाव दे रहा है, कहीं उससे हमारा नुकसान तो नहीं कर रहा, ये तो सोचना चाहिए। और बहुत आसान तरीक़ा है, अल्लाह ताला ने जो हिदायत भेजी हैं उन हिदायत को सामने रखें, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन हिदायत के मुताबिक जिस किस्म की ज़िंदगी गुजारी है वो ज़िंदगी निगाहों के सामने रखे, कभी वो गुमराह नहीं होगा, भटकेगा नहीं, अपनी ख्वाहिशात को अपने मन को थोड़ा मारे, अल्लाह ताला को
वो अहमियत दे और उसके अहकाम को और उसकी हिदायत को अहमियत दे, तो ये मसला पैदा नहीं होगा। फिर सिराते मुस्तकीम से भटकाने के लिए वो कितनी मेहनत करेगा, कौन कौन से रास्ते इख्तियार करेगा, ये भी उसने ख़ुद बता दिया था। उसने कहा था सुम्मा लआतियन्नहुम मिन बैनी अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम, कि ए अल्लाह इतना ही नहीं कि मैं तेरी सिराते मुस्तकीम पर बैठ जाऊंगा, जो वहां आएगा उसको हटाऊंगा, इतना ही नहीं। उसने कहा लोग आए चाहे ना आए, मैं ख़ुद उनके पास जाऊंगा, उनकी खानकाहों में घुस जाऊंगा, उनकी मस्जिदों में घुस जाऊंगा, उनके मदरसों में चला जाऊंगा, उनके तसनीफात में घुस जाऊंगा, उनकी तकरीरों में घुस जाऊंगा, उनके पास जाऊंगा। कहां से? आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से। ये आगे से, पीछे से, दाएं से और बाएं से इहाते के मफहूम में है, मतलब हर तरफ से उनको घेर कर मैं राह रास्त से हटाऊंगा, अपनी पूरी कोशिश सर्फ कर डालूंगा। मैंने वो लतीफ़ा सुनाया था ना मौलाना कल्बे जवाद साहब वाला, कल्बे सादिक साहब वाला, उन्होंने लतीफ़ा सुनाया, अगरचे तो है वो लतीफ़ा लेकिन उसके अंदर एक सबक बहुत अहम मुसमर है। उन्होंने कहा था ये कोटला के इज्तिमा के मौके पर कि शैतान ने हमको घेरने के लिए अल्लाह ताला के यहाँ जो चैलेंज रखा था तो वो चूक गया घेरने की तदबीरें इख्तियार करने में। उसने कहा सामने से आऊँगा, पीछे से आऊँगा, दाएं से आऊँगा, बाएं से आऊँगा, गुमराह करके छोड़ूंगा। उसने ये नहीं कहा कि मैं ऊपर से भी आऊँगा नीचे से भी आऊँगा। उसे मालूम नहीं कि अल्लाह के जो वाकई बंदे हैं वो ऊपर और नीचे से निकल जाएंगे अगर चारों तरफ से घेर लोगे तो। ऊपर से कैसे? दुआ के ज़रिए। और नीचे से कैसे? सजदा के ज़रिए से। तो बज़ाहिर तो एक लतीफ़ा है, उसने जो कहा था, उसने जो अल्फाज इस्तेमाल किए उसमें कुल का अहाता हो गया, ये अहाता के लिए काफ़ी है। लेकिन बहरहाल इसके अंदर से जो नुक्ता उन्होंने निकाला है वो काबिले गौर है, शैतान के चैलेंज के ताल्लुक से नहीं, लेकिन हमें और आपको तवज्जो देनी चाहिए, तवज्जो देने के ताल्लुक से ये अहम नुक्ता है। फिर उसने कहा कि जब मैं हर तरफ से इनको घेर लूँगा और कहीं से भी इनको राह रास्त पर जाने का मौका नहीं दूँगा तो नतीजा ये निकलेगा कि वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, कि तो उनमें से अक्सर को अपना शुक्रगुजार नहीं पाएगा, इनकी अक्सरियत भटक जाएगी, रास्ता छोड़ देगी और ये राह रास्त पर आ नहीं सकेंगे। ये उसने चैलेंज दिया था कि मैं इनको हर सूरत में तेरे रास्ते से हटा के रहूँगा। और जो सूरत हाल है इस वक्त वो आप देख रहे हैं। सूरत हाल क्या है? सूरत हाल वाकई ये है कि इंसानों की अक्सरियत पर उसका काबू चल गया और उसने उनकी अक्सरियत को गुमराह करके ही छोड़ा। अब इस वक्त पूरी दुनिया में जितने इंसान हैं उन सब को सामने रखिए और उनमें से जितने तौहीद पर कायम हैं उनको निकाल लीजिए, देखिए परसेंटेज क्या बनता है। अक्सरियत तो गुमराह नज़र आती है। ये शैतान सुझाव देता है दिलो दिमाग पर, ये शैतान ज़रूरी नहीं कि जिन्नाती हो, उस जिन्नाती शैतान के चेले जिन्नातों में भी हैं, इंसानों में भी हैं, और इंसानों में जो उसके चेले हैं वो इंसानों के दरमियान काम करते हैं, शैतानों जिन्नातों में जो उसके चेले हैं वो जिन्नातों के दरमियान काम करते हैं। अपने इन एजेंटों के ज़रिए से वो इंसानियत को राह रास्त से हटाने के लिए अपनी तमाम तर तदबीरें कर रहा है। अल्लाह ताला ने पहले तो, अब देखिए चूँकि ऊपर वो फहबित और फखरुज कह चुका था लेकिन निकलने से पहले रुक कर इसने
वो बात कह दी जो ये कहना चाहता था। अल्लाह ताला ने इसकी बात सुनी और सुनने के बाद फिर इस पर अपना गज़ब यूं नाज़िल फरमाया, काल खुरुज मिन्हा, अल्लाह ताला ने फरमाया निकल यहाँ से, पाक यहाँ अब तुझे रहने के लिए कोई गुंजाइश बाकी नहीं बची है, तू यहाँ रहने के काबिल नहीं है, जा तुझे जहाँ जो करना होगा करना, मगर यहाँ से हट। मदऊमम मदहूरा, दामा दामहो दामन के माने ऐब लगाना, रुसवा करना, धुतकारना, तो मदऊम के माने रुसवा, निकल यहाँ से रुसवा होकर। मदहूरा, दहरा यदहरो दहूर के माने होते हैं धुतकारने, दूर करने और दफा करने के, यानी जा तुझे हमेशा के लिए रुसवा और जलील किया गया और निकल यहाँ से, अब यहाँ रहने की गुंजाइश बाकी नहीं बची, रुसवा और दफा किया हुआ, निकल यहाँ से। और फरमाया लमन तबिअक मिनहुम लअमलअन्न जहन्नम मिनकुम अजमाइन, और ये बात कान खोलकर तू भी सुन ले, और जिनको अपना चेला बनाना चाहता है वो चेले भी सुन लें, तू और तेरे चेले, तू और तेरे शागिर्द कान खोल कर सुन लें कि इनमें से जो तेरी इत्तबा करेंगे, भाई जिनको तू गुमराह करने की कोशिश करेगा अगर वो तेरी इत्तबा में गुमराह हो गए तो वो भी और तुम भी, लअमलअन्न जहन्नम मिनकुम अजमाइन, तो तुम में से ऐसे सारे लोगों को उठाकर मैं जहन्नम में भर दूंगा, जहन्नम में झोंक दूंगा, तुझे भी जहन्नम में डालूंगा और तेरी इत्तबा करने वाले, तेरी पैरवी करने वाले और तेरे चरित्र के झांसे में आ जाने वाले सारे लोगों को जहन्नम में भर दूंगा। तो अब जब ये अल्लाह ताला ने ख़ुद ये कह दिया था कि इस नाफरमानी की वजह से ये इबलीस भी जहन्नम रसीद होगा और जितने लोग नाफरमानी करने वाले होंगे वो सब इसी के चेले समझे जाएंगे और उन सब को जहन्नम में डाल दूंगा, तो कम से कम लोगों को ये बात याद रखनी चाहिए कि उसके रब बताए हुए रास्ते पर चलने और उसकी इत्तबा करने में हमारा क्या नुकसान है। लेकिन अफसोस ये होता है कि लोगों को ये भी याद नहीं रहता कि उनको क्या करना चाहिए और वो क्या कर रहे हैं। हैरत ये होती है कि एक दुश्मन दुश्मन के रूप में खुल कर सामने आता है और अपना पूरा तारुफ़ करा देता है और उसके बाद फिर वो निकल कर इनको इनसे दुश्मनी साधना चाहता है और ये अपने दुश्मन को भी दोस्त समझ लेते हैं। बाज़ खुले दुश्मन होते हैं, बाज़ छुपे दुश्मन होते हैं। खुले दुश्मनों से तो बहरहाल बचना आसान होता है, जिसने खुलकर चैलेंज दे दिया हो तो उससे बचने की तो बहरहाल कोशिश और तदबीर होनी चाहिए। अगर उससे भी ना बच सके तो छुपे हुए दुश्मनों से बचने की क्या सूरत हो सकती है। तो ये अलमनाक सूरत हाल है कि ये इंसान कुल जानने के बावजूद अपने बाप आदम के नक्शे कदम पर चलने के बजाय शैतान के नक्शे कदम पर चल रहा है। देखिए, गलती तो आदम से भी हुई है और गलती शैतान से भी हुई है। गलती होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ये तो चूँकि अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया है खैर और शर दोनों का, तो इसलिए इंसान खैर भी इख्तियार कर सकता है, शर भी इख्तियार कर सकता है। लेकिन इंसानियत यह है कि अगर एहसास हो जाए कि गलती हो गई है तो फौरन उससे तौबा करे, जिस तरह बाप आदम ने तौबा की थी, और अगर तौबा कर ले तो अल्लाह ताला माफ़ कर देता है, जिस तरह दादा इब्राहिम को माफ़ कर, दादा आदम को माफ़ कर दिया। लेकिन गलती करने के बावजूद भी गलती का एहसास ना हो और अपनी गलती पर अड़ा रह जाए, अगर कोई सुझाव दे, तवज्जो दिलाए कि तुम गलती कर रहे हो, तब भी ना माने, तो ये इंसान होने के बावजूद भी इबलीसी निज़ाम से ताल्लुक़ रखने वाला आदमी करार पाएगा। तो बहरहाल इंसानों को अपने बाप का सबक याद रखना चाहिए, गलती हो जाने पर माफ़ी मांगने वाला सबक,
शैतान का या इबलीस का सबक याद नहीं रखना चाहिए कि गलती होने के बावजूद गलती को कबूल न करना और उस पर अड़ जाना, इसी में नुकसान है। तो बस अब आज यहीं तक, बाकी इंशाल्लाह कल। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।